दादी के पास एक गाय थी जो मुंह से संतरे का जूस निकालती थी। दादी उस जूस को बोतलों में भरकर बेचती थी और थोड़े पैसे कमा लेती थी। एक दिन गाय ने जूस देना बंद कर दिया। दादी गुस्से में आ गई, उसे खूब डांटा और घर से भगा दिया। गाय उदास होकर शहर की ओर चली गई। रास्ते में उसे नारंगी से लदा एक ट्रक दिखा। गाय फुर्ती से उस ट्रक पर चढ़ गई और सारी नारंगियां खा गई। जैसे ही नारंगियां पेट में गईं, गाय ने मुंह से फिर से संतरे का जूस निकालना शुरू कर दिया और इतना ज्यादा निकाला कि पूरे शहर में जूस की नहर बह गई। अब गाय फिर से नाराज है क्योंकि अभी तक किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया।